हेलो दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। अगर आपके स्मार्टफोन के अंदर जो साउंड स्पीकर है उसके अंदर वॉल्यूम नहीं आ रहा है, आवाज नहीं आ रही है और आप इस प्रॉब्लम से परेशान हैं, तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करें, कैसे सही करें, वो आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हो। दोस्तों, ये प्रॉब्लम काफी व्यक्तियों के मोबाइल में आती है कि वो सॉन्ग सुनते हैं, गाने सुनते हैं, आवाज नहीं आती है या काफी लो वॉल्यूम आवाज आ रही है। अगर आपके भी स्मार्टफोन में यही प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। और दोस्तों, अगर आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली देखते हैं तो आपको इस प्रॉब्लम का सटीक सॉल्यूशन मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। एंड आई होप दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए और अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए देखते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं। अगर आपके स्मार्टफोन के अंदर जो साउंड है, जो मोबाइल में स्पीकर है, उसकी आवाज़ काफ़ी डाउन है या फिर आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, कैसे सही करें, वो आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हो, आप सीखने वाले हो। तो दोस्तों, आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली ज़रूर देखें एंड आई होप अगर आप इस वीडियो को कंप्लीटली देखते हैं तो आपकी इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको मिलने वाला है। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने स्मार्टफोन के सेटिंग्स के अंदर जाना होगा। स्मार्टफोन की सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करते हैं कुछ इस टाइप से आपके सामने देखने को मिलती है। इसके बाद दोस्तों, अब आपको अपने स्मार्टफोन के अंदर जो साउंड सेटिंग होती है, साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। साउंड एंड वाइब्रेशन पर जैसे ही क्लिक करते हैं आपके फोन का साउंड एंड वाइब्रेशन वाला सेटिंग्स यहां से ओपन हो जाता है। अब आपको अपने फोन के अंदर यहां पर दोस्तों सिस्टम साउंड का एक ऑप्शन आता है। सिस्टम साउंड अगर आपने एक्टिवेट नहीं कर रखा है तो इस टाइप से सिस्टम साउंड को आप करिए और जो फर्स्ट है सिस्टम साउंड, ये आपके सामने यहाँ पर ऑफ हो रहा है, तो इसको आप यहाँ से ऑन कर लें। और दोस्तों, यहाँ क्लिक करने के बाद आप अपनी जो सिस्टम साउंड है, जो मीडिया फाइल्स के साउंड है, वो सभी यहाँ से ऑन कर लें। बट हमारे फ़ोन में ये फर्स्ट टाइम तो हमारा फ़ोन क्या है, यहाँ साइलेंट हो रहा है, तो हम इसको साइलेंट मोड से हटाएंगे और सिस्टम साउंड यहाँ से ऑन करेंगे तो हमारे फ़ोन में सिस्टम साउंड यहाँ से ये एक्टिवेट हो जाएगा। अब इसके आवाज़ आप फुल ऑन कंप्लीट कर लें। आवाज़ करने के बाद दोस्तों वॉल्यूम पर जाना है और आपको अपने फ़ोन की वॉल्यूम को भी फुल ऑन कर लें। यहाँ से स्मार्टफोन की वॉल्यूम फुल ऑन करने के बाद दोस्तों, अब आपको सिस्टम वाइब्रेशन के अलावा नीचे जाना है। नीचे आपके सामने सिस्टम क्वालिटी एंड इफेक्ट्स रहेंगे। सिस्टम क्वालिटी एंड इफेक्ट्स के अंदर आप ये नॉर्मल यहाँ पर सेलेक्ट कर ले और दोस्तों यहाँ पर 30 जो एज है उसको आप एक्टिवेट कर लें, क्योंकि इसमें आपकी जो हाई वॉल्यूम फ्रिक्वेंसी आपको देखने को मिलेगी तो जो आवाज़ के रिलेटेड इश्यूज है वो सॉल्व हो जाएंगे। इस तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ वॉल्यूम से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है उनको सॉर्ट आउट कर सकते हैं और अब आपके फ़ोन में कंप्लीट वॉल्यूम आने लग जाएगी। तो दोस्तों, इस तरीके से आप अपने स्मार्टफोन की वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। आई होप दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।